दोस्तों सादर नमस्कार। मैं अनिल कुमार सोनी एडवोकेट एवं संस्थापक कुरवाई जन जागृति सेवा समिति आपके लिए कुछ दावों के विषय में बता रहा हूं। जानकारी निम्नलिखित प्रकार से है। द्वारा दी गई सभी दवाइयां आयुर्वेदिक और पारंपरिक रूप से प्रयुक्त होने वाली हैं। मैं प्रत्येक दवा का मुख्य उपयोग स्वरूप किस रोग में काम आती है और दवा की सामान्य मात्रा नीचे बता रहा हूं। ध्यान रखें, यह सामान्य जानकारी है। व्यक्तिगत रोग, उम्र, वजन और रोग की अवस्था के अनुसार मात्रा बदल सकती है। बेहतर होगा कि नजदीकी आयुर्वेद चिकित्सक से सलाह लेकर ही सेवन करें। जानकारी दवा किस प्रकार है। 1. सितोप्लादी चूर्ण सितोपाल्दी चूर्णा। उपयोग: खांसी, जुकाम, गले की खराश, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, पाचन को सुधारने में। मात्रा 1 से 3 ग्राम, आधा चम्मच, शहद या गुनगुने पानी के साथ दिन में 2 बार। 2 श्वासकल्प टैबलेट। उपयोग: दमा, एस्थमा, पुरानी खांसी, सांस फूलना, बलगम अधिक होना, श्वसन तंत्र को मजबूत करना। मात्रा 1-2 टैबलेट दिन में 2-3 बार, गुनगुने पानी के साथ। 3 रस पिपरी रस। उपयोग: खांसी, जुकाम, अस्थमा, बुखार, गले का दर्द, प्रतिरोधक क्षमता इम्यूनिटी बढ़ाने में। मात्रा 1-2 गोली दिन में 2 बार, शहद या अदरक रस के साथ। 4 गसंतक बाटी। उपयोग: गैस, पेट फूलना, अपच, कब्ज, खट्टी डकारें, भूख न लगना। मात्रा 1-2 गोली दिन में 2 बार, गुनगुने पानी के साथ। 5 चंद्रप्रभावती। उपयोग: मूत्र संबंधी रोग, बार बार पेशाब आना, जलन, पथरी, प्रोस्टेट की समस्या, स्त्री रोग व पुरुष रोग, शुक्राणु वंध्यता आदि, कमजोरी, थकान। मात्रा 1-2 गोली दिन में 2 बार, गुनगुने दूध या पानी के साथ। 6 कचनार गुग्गुलू। उपयोग: ग्रंथि रोग, थायराइड, टॉन्सिल, लिम्फ नोड्स सूजन, ट्यूमर, गांठ, पाचन व यकृत संबंधी रोग। मात्रा 1-2 गोली दिन में 2-3 बार, गुनगुने पानी के साथ। इन दवाओं का एक साथ प्रयोग किस बीमारी के लिए करना है, यह स्पष्ट होने पर ही सही संयोजन और समय तय किया जा सकता है। मैं इन 6 दवाओं का एक दिनचर्या सेवन शेड्यूल सुबह, दोपहर, शाम बनाकर बता दूं, ताकि सेवन करने का तरीका और आसान हो जाए। नीचे बताया गया है, ध्यान से देखें। बहुत बढ़िया। अब मैं आपके लिए इन 6 आयुर्वेदिक दवाइयों का दिन भर का शेड्यूल सुबह, दोपहर, शाम बना देता हूं। यह एक सामान्य मार्गदर्शन है। व्यक्तिगत रोग, आयु, वजन के अनुसार बदलाव हो सकता है। अगर आप इन्हें लंबे समय तक लेना चाहें तो नजदीकी आयुर्वेद चिकित्सक से जरूर सलाह लें। सुबह खाली पेट या नाश्ते के बाद 1 चंद्रप्रभावती 2 गोली, गुनगुने पानी के साथ। 2 कचनार गुग्गुल 2 गोली, गुनगुने पानी के साथ। दोपहर भोजन के बाद 1 गैसांतक वटी 2 गोली, गुनगुने पानी के साथ। 2 श्वासकल्प टैबलेट 1 गोली, गुनगुने पानी के साथ। शाम नाश्ते या चाय के बाद 1 सितोप्लादी चूर्ण 1-2 ग्राम, आधा चम्मच, शहद या गुनगुने पानी के साथ। 2 रस पीपरी रस 1 गोली, शहद या अदरक रस के साथ। रात भोजन के बाद 1 गैसांतक वटी 1 गोली, गुनगुने पानी के साथ। 2 श्वासकल्प टैबलेट 1 गोली, गुनगुने पानी के साथ। अतिरिक्त सुझाव: दवाइयां हमेशा गुनगुने पानी या शहद दूध के साथ लें।
देसी उपचार घर का वैध फेसबुक पर ग्रुप की लिंक इस प्रकार है https://www.facebok.com/groups/6819840791854007 Ref share my Bexted NSMWBT